ये है साइकिलों का कब्रिस्तान जो कि चाइना में है। यहाँ लगभग 2 करोड़ से भी ज्यादा साइकिल्स ऐसे ही पड़े हैं। पर सोचने वाली बात यह है कि आखिर इतनी साइकिल्स यहाँ आई कैसे, तो आइए जानते हैं। दरअसल चाइना की कुछ साइकिल कंपनीज ने साइकिलों को किराए पर देने का धंधा खोल रखा था, इसीलिए कंपनीज ने कई सारी साइकिल बना डाली। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो तब हुई जब लोग साइकिलों को रेंट पर लेकर उन्हें कंपनी को वापस देने के बजाय ऐसे ही कहीं भी छोड़ दिए जाते थे, क्योंकि कंपनी ने कोई खास रूल्स और रेगुलेशंस तो सेट नहीं किए थे, जिसके कारण चाइना की गलियां और रोड साइकिल से भर गए थे। और फिर जब गवर्नमेंट ने इन्हें साफ करवाया तो इनकी संख्या 2 करोड़ से भी ज्यादा हो गई थी।